राम राम भाई लाओ। तो आज मैं सुबह सुबह 5 बजे की ट्रेन में निकल पड़ी कोटा के लिए। तो ट्रेन का शानदार नज़ारा देखता देखता मैं पहुंच गया कोटा। और कोटा पहुंच कर देखा कि स्टेशन का काम चल रहा था। फिर मैं ट्रेन से उतरकर स्टेशन से बाहर आया और देखा कि स्टेशन बहुत जोरदार बन रहा था यहाँ पे। फिर वहाँ पहुंचकर चाय पी और चाय पीकर निकल पड़ा मैं एरोड्राम के लिए। फिर एरोड्राम पहुंचकर पता लगा कि आधार कार्ड सेंटर तो कोनाडी में शिफ्ट कर दिया गया। फिर कोटा के शानदार नज़ारे देखते देखते मैं वहां पहुंचा और वहां पहुंचकर अपना आधार कार्ड सही करवाया। फिर निकल पड़ा अपने घर के लिए। और वो लोग अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब जरूर करना।